मध्य प्रदेश में जहरीले कफ सिरप कोल्ड ड्रिंक के चलते अब तक 22 मौतें हो चुकी हैं और इनके पीछे वजह थी डायएथाइलाइन ग्लाइकॉल और जो तकरीबन 48.6% पाया गया तमिलनाडु और मध्य प्रदेश की रिपोर्ट में। और सबसे बड़ा खुलासा इंडिया टीवी करना जा रहा है कि दरअसल ये जो डायएथाइलाइन ग्लाइकॉल था, दरअसल ये फार्मा बेस्ड नहीं था, इंडस्ट्रियल बेस्ड था। और सबसे बड़ी बात, इसकी जांच मैंडेटरी नहीं है, चाहे जब वो कच्चा माल हो या माल बन के आए। एक्सपोर्ट में ज़रूर जब होता है तब इसकी जांच मैंडेटरी है, यानी एक बड़ा खुलासा है। और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं डायरेक्टर जो हैं खाद्य विभाग के, उनसे बात करते हैं, दिनेश श्रीवास्तव जी। सर, अब तो ये जाहिर है डायएथाइलाइन जो ग्लाइकॉल है इसके चलते ये बड़ा हादसा हुआ, तकरीबन 48% मिला था और इंडस्ट्रियल बेस था, फार्मा बेस नहीं था। जब ये रॉ प्रोडक्ट पहुंचता है और प्रोडक्ट बनता है, उसकी फिनिशिंग तक कोई जांच मैंडेटरी नहीं थी अभी तक। जो निर्देश हैं वर्तमान में, रॉ प्रोडक्ट और फिनिश्ड प्रोडक्ट की बैच वाइज जांच, सामान्य जांच सभी पैमानों पर की जाती है, परंतु उसमें डीईजी की मैंडेटरी वर्तमान में नहीं है इंडियन फार्माकोपिया के आधार पर। तो इसको भी इंक्लूड करने के लिए हम निवेदन अभी कर रहे हैं आज। और सर, ये जब अगर एक्सपोर्ट हो ये, तब ज़रूर जांच मैंडेटरी है कि अगर ये फॉरेन में जाता है तो डीजी की मात्रा कितनी है तब जांच की जाए। जी, वर्तमान में फार्माकोपिया की जिसके अनुसार आप बता। जी, अभी सर जो जांच जो आपके पास 3 तारीख को आई थी, उसमें कितने प्रतिशत निकला था सर? ये 45% निकला है। इंडस्ट्रियल बेस। जी जी। हाँ, 45% इसकी मात्रा निकली है ये, और वो इंडस्ट्रियल बेस था ऐसा बता रहे हैं वहाँ से। जी, तो हमारी जांच में जो हम लोगों ने किया उसमें कितना ये 45% निकला और इंडस्ट्रियल बेस था। फार्मास्यूटिकल बेस्ड होता तो भी उसकी जांच होनी चाहिए थी। हाँ, तो ये तो जांच स्पेशल उस पर की जाती है जी जी डीईजी के बारे में, जी और वर्तमान में इसका अभी मैंडेटरी नहीं है। जी। तो सर, ये मैंडेटरी हो, क्योंकि अब तो इसका नतीजा साफ तौर पर निकल के आ चुका है, 22 बच्चों की मौत यहाँ हो चुकी है। आपकी तरफ से कोई कदम उठाया जा रहा है, शासन को कोई पत्र लिखा जा रहा है? हाँ, फार्माकोपिया को इसमें हम पत्र लिखेंगे कि इसको मैंडेटरी किया जाए, क्योंकि इसी के ही इम्प्योरिटी की वजह से ही घटना हुई है, ऐसा प्रथम दृष्टया तो यही आया। जी जी जी। तो सर, ये इंडस्ट्रियल बेस्ड ये किस तरीके से आया होगा? क्योंकि फार्मास्यूटिकल बेस्ड चल रहा था, SR13 जो ये बैच था जो कंटेमिनेटेड मिला, क्या वजह लगती है आपको? कैसे ये जो डायएथाइलाइन ग्लाइकॉल था वो कैसे चला गया? क्योंकि ये कंपनी लगातार बना रही थी, लेकिन इस बैच में कैसे गड़बड़ी हुई होगी? कैसे, क्यों इंडस्ट्रियल यूज़ किया गया हो? क्या आपको प्रारंभिक लगता है, क्योंकि लगातार आपके द्वारा तमाम तरीके की जाँचें की जाती रही हैं? देखिए, ये जो फैक्ट्री है ये तमिलनाडु में स्थित है, तो वहाँ के जो ड्रग अथॉरिटीज़ हैं उनके नियंत्रण का ये विषय है, उनकी जांच का ही ये पूरा विषय है, क्योंकि हमारे राज्य के बाहर का मामला है ये। जी जी। फिर भी आपको क्या लगता है क्यों? और अब केंद्र सरकार के भी ये तो निर्देश हैं कि इसको बैच वाइज आपको रॉ मटेरियल की और फिनिश प्रोडक्ट की जांच करना है। जी तो ये संबंधित कंपनी का दायित्व होता है कि वो रॉ मटेरियल और फिनिश प्रोडक्ट जो स्टैंडर्ड क्वालिटी का ही हो, उसके बाद ही वो डिस्पैच करे एज पर द रूल। सर, जो ड्रग इंस्पेक्टर्स हैं उनकी जिम्मेदारी नहीं थी वहाँ पे कि इसकी जांच करते कि इसमें इंडस्ट्रियल यूज़ किया गया है? क्योंकि जैसे आपने तुरंत आपके पास रिपोर्ट आई, एक दिन में आपने बता दिया कि इसमें 45% था। नहीं, ड्रग इंस्पेक्टर उसको देख के नहीं बता सकते हैं बॉटल में, वो तो टेस्टिंग जब टेस्टिंग के बाद ही ये चीज़ क्लियर हो सकती है। नहीं हो रही थी। अब जो दवाएं हैं तो उनका शंका के आधार पर फिर सैंपलिंग की जाती है। जब ये कुछ घटना सामने आई तब ये सैंपलिंग होकर फिर ये सामने आया है। एक बड़ी ये बात नज़र आई सर, 29 तारीख को लैब में यहाँ पर भेजी गई थी जो सैंपल्स थे, वो डाक से आए 3 तारीख तक। मतलब ये जो फासला रहा 4 दिन का, अगर ये पहले आ जाता तो शायद पहले आप लोग डिसीजन ले सकते थे। लेट हुए, इसके लिए भी अब आप कोई एडवाइजरी जारी कर रहे हैं कि इस त्रुटि के चलते इतनी मौतें और हुई हैं? क्या एडवाइजरी रहेगी कि ये डाक द्वारा भेजा जाए या नहीं? क्या कहना चाहेंगे इस पर आप सर? ये जो भी घटनाक्रम हुआ है तो अब प्रथम दृष्टया जिनका दोष पाया गया है तो उनको तत्काल प्रभाव से हमने निलंबित किया है और उनकी विभागीय जांच होगी। अब भविष्य में ये घटनाएं ना हो और कोई भी शंका होने पर
तत्काल सैंपलिंग हो और तत्काल ये लैब में आए नियरेस्ट लैब में, और उनकी तत्काल टेस्टिंग हो, ये व्यवस्था हम बना रहे हैं और इसके बारे में हम नवीन निर्देश भी जारी कर रहे हैं। सर, ये कहा जा रहा है मध्य प्रदेश में तकरीबन 50,000 से ज़्यादा सैंपल्स टेस्टिंग की ज़रूरत होती है। पहली बात तो ये क्या ये सही है, और सिर्फ हम लोग 6,000 कर पा रहे हैं 6,000 सैंपलिंग तक के लिए, तो क्या हमारे पास लैब कम है? क्योंकि तकरीबन 3 लैब बताई जा रही हैं, तो ये क्या सही है कि तकरीबन इतने सैंपल्स आते हैं, हम लोग सिर्फ 6,000 कर पाते हैं? नहीं, सैंपल्स वर्तमान में साल भर में 5,500 के करीब आते हैं, ठीक है। क्योंकि हमारे पास वर्तमान में 3 लैब हैं और उसकी भी एक क्षमता है, तो क्षमता के आधार पर ही सैंपलिंग की जाती है। तो सैंपलिंग में भी निर्देश जारी हैं कि किस किस प्रकार के सैंपल आपको लेने, क्योंकि अनावश्यक सैंपलिंग लेंगे तो यहाँ पे उसका लोड बढ़ता है। तो ये और बढ़ाने की बात चल रही है लैब? तो अब इनका हम क्षमता का विस्तार कर रहे हैं, और जो टेस्टिंग जो माइक्रोबायोलॉजिकल टेस्ट्स हैं उसकी भी क्षमता का विस्तार हम कर रहे हैं, और ये प्लान हम बन रहा है और शीघ्र ही हम इस पे काम करेंगे। इस मामले में सर 183 सैंपल करीबन आए थे, आप बता रहे थे 183 सैंपल, उसमें से कितने की जांच हो गई है? और एक को तो आपने बैन कर दिया, आगे क्या क्या और हैं? 2 बैन और की गई गुजरात की कैसे? टोटल अभी 3 ड्रग्स बैन हुई हैं, जिसमें कि डीईजी की मात्रा अधिक मिली है। तो और इनके पूरी जितनी भी सप्लाई हुई थी मध्य प्रदेश में, प्रत्येक का ट्रेसिंग और उसकी जब्ती की कार्रवाई चल रही है। 183 अभी थी, वो चल रही है अभी जांच? हाँ, वो सब टेस्ट बाकी सब चल रहे हैं। तो जो ये डीईजी के लिए जांच मैंडेटरी की जाए, चाहे वो रॉ प्रोडक्ट हो या फिनिश प्रोडक्ट हो, जो अभी मैंडेटरी नहीं है, इसके लिए फार्माकोपिया को आप पत्र लिखेंगे सरकार को? किस तरीके से जो है हमारी सरकार कदम उठाने जा रही है? देखिए, ये तो इंडियन फार्माकोपिया के जो निर्धारित मापदंड हैं उसके अनुसार ही पूरे कार्य किए जाते हैं। जब मैंडेटरी उसके अंदर होगा तो सभी की बाध्यता होगी कि उसको टेस्ट करें। तो सुझाव दिया जाएगा? हाँ, सुझाव हम दे रहे हैं, अब इस पर निर्णय जो हायर अथॉरिटीज़ करेंगे। तो ये थे हमारे साथ दिनेश श्रीवास्तव जी, जिन्होंने हाल में ही इस पूरे मामले के बाद पद संभाला, और साफ तौर पर एक बड़ी जिम्मेदारी भी है और एक बड़ी बात करते भी नज़र आ रहे हैं, जिसका इंडिया टीवी खुलासा भी कर रहा है। डाइएथाइलिन जो ग्लाइकॉल जो ये सब्सटेंस है, ना रॉ प्रोडक्ट में ना फिनिश प्रोडक्ट में इसकी जांच मैंडेटरी नहीं थी। यही वजह है कि इतनी बड़ी वारदात हुई और पता भी नहीं चल पाया, और अब ज़रूर फार्माकोपिया इस पर संज्ञान लेते हुए इसे मैंडेटरी करेगा, ताकि कोई भी प्रोडक्ट अगर इंडस्ट्रियल हो रहा हो तो वो भी पकड़ में आए, और फार्मा बेस्ड हो रहा हो तो उसमें भी डीजी की मात्रा कितनी है, क्योंकि होना चाहिए 0.06, लेकिन वो बढ़ के 48 से लेके 45 0.01% 0.1 होना चाहिए, और वो तकरीबन 48 या 45 हो रही है। एक बड़ी बात निकल कर सामने आई, और इस पर अब सरकार को कदम भी उठाना चाहिए। कैमरा पर्सन प्रदीप त्रिवेदी के साथ अनुराग अमिताभ, इंडिया टीवी भोपाल।